आज है दुर्गा पूजा का सप्तमी, मतलब पूजा ख़त्म होने वाला है और मैं अभी भी मीशो से एक के बाद एक शॉपिंग तो किए जा रही हूँ। खैर दुर्गा पूजा ख़त्म हो रहा है, लेकिन दिवाली, छठ पूजा और बहुत सारे ओकेशन तो हमेशा बने ही रहते हैं, तो ईयररिंग्स तो कभी भी ज़रूरत होता है। तो मैंने मंगवाए हैं मीशो से ये ब्यूटीफुल से ईयररिंग्स, जो कि शायद 36 या फिर 24 ऑफ पेयर्स में आते हैं एंड बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है। मेरे हाथ में रखा हुआ है, आप लोग साइज़ का मेजरमेंट कर सकते हो। बहुत ज़्यादा अच्छा है, आप लोग ये ले सकते हो। 350 रुपये के हिसाब से बहुत अच्छा है। फॉलो फॉर मोर। हैप्पी पूजा, बाय।